अस्सलामुअलैकुम। आज हम बना रहे हैं स्पेनिश पोटैटो ऑमलेट, जिसके लिए हम लेंगे एक पैन में थोड़ा सा ऑयल और उसमें डालेंगे बारीक कटे हुए आलू। अच्छी तरह से पकाएंगे नॉर्मल फ्लेम पे। जब आलू थोड़े से पक जाएं तो हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। इसे भी ऑयल में पकाएंगे। प्याज थोड़ी नरम होने लगे तो हम इसमें डालेंगे आधा टमाटर, बिल्कुल बारीक चॉप हुआ हुआ। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे नमक हस्बे जायका, थोड़ी सी हल्दी और थोड़ी सी लाल मिर्च। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब आपको लगे कि आलू हाफ से ज़्यादा कुक हो चुके हैं तो हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इन्हें किसी बोल में निकाल देंगे नॉर्मल होने के लिए। अब हमने एक बोल में लिए हैं 4 अंडे, उनको हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। उसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्च, थोड़ा सा धनिया और जो आलू हमने बनाए थे पहले वो। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं मिक्स करें, थोड़ा नॉर्मल होने दें फिर मिक्स करें। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा और नमक। इसे अच्छी तरह से मिक्स करी जाएंगे, करते जाएंगे। अब हम उसी पैन में लेंगे थोड़ा सा और ऑयल और ये जो अंडा का हमने बैटर मिक्स किया है पोटैटोस के साथ, इसको हम आराम से डाल देंगे इसमें। इसको अच्छी तरह से फैला दें और बाकी का जो धनिया था वो हम डालेंगे इसके ऊपर। अब इसको हम कवर कर देंगे और लो फ्लेम पे पकाएंगे, बिल्कुल दम वाली फ्लेम पे, जब तक कि अच्छी तरह से पक नहीं जाए। अब हम देखेंगे हमारा ऑमलेट ऊपर से बिल्कुल पक चुका है, तो हम उसकी साइड चेंज कर देंगे। अब इसको इस तरह पकड़ेंगे, फ्लेम ऑफ करेंगे पहले, इस तरह पकड़ के इसको इसी तरह उल्टा देंगे इस तरह से। और अब इसको दूसरी साइड से पकाएंगे इस तरह से। किनारों को अच्छी तरह से इस तरह कर दें कि टूटे नहीं और इसको फिर से रख देंगे 2 से 3 मिनट के लिए, ताकि दूसरी साइड भी अच्छी तरह से पक जाए। अब हम देखेंगे कि दूसरी साइड भी अच्छी तरह से पक गई है, तो फिर उसी तरह से इसकी साइड चेंज करेंगे और इसे किसी प्लेट में निकाल लेंगे फ्लेम ऑफ करके। इस तरह से प्लेट रख के हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा प्यारा सा फ्लफी सा ऑमलेट बिल्कुल रेडी है। हम इसे कट करेंगे इस तरह से ये देख सकते हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि कैसा बना। शुक्रिया।